साइड मिरर आजकल ये वाले बड़े फैशन में अच्छे लगते हैं। इनमें क्लियरिटी भी है ठीक ठाक है, मेरे को इतने सही नहीं लगते, फिर भी लोग बाग लगाते हैं। इनमें क्या खतरा रहता है कि ये ऊपर की साइड है तब तक तो सेफ़ है, लेकिन जो इनको नीचे की साइड इनका टर्न कर देते हैं, इनको रोटेट कर देते हैं, और जैसे आप कभी हैंडल आपने ज़ोर से मुड़ा दिया या फिर गाड़ी का हैंडल किसी ने तेज़ धक्का दे दिया तो नीचे की साइड रहेंगे तो टैंक में इसका डेंट आने का डर रहेगा या फिर कलर ख़राब होने का डर रहेगा। तो अगर आपने ये लगवा रखे हैं तो हमेशा इनको ऊपर के साइड ही लगवाओ, नीचे की साइड इनका फेस मत करो।